हेलो गाइस, मैं आपका अपना आ रहा। देखिए हमारे घर के सामने बिल्ली बैठी है दोस्तों। अब क्या करें हम, हमारा रास्ता काट रही है, हमारा घर है। अब अंदर कैसे जाएंगे, आंखें देखो कैसे निकाल रही दोस्तों। ये भाई है अपना, ये अच्छा वो दोस्त हैं, वो मित्र काली ने इसने रास्ता काट दिया हमारा। दोस्तों इनकी आंखों में देखो क्या चाहती है। दोस्तों अब हम क्या करेंगे, हम कैसे जाएंगे, इसके कैसे जाए, भाग चुके, भाग चुके, भाग भाग, मैं शेर नहीं, भाग। अब तुम बताओ हम कैसे जाएं, घर में जाए या नहीं जाए।